सकता है। वो कुछ भी हो सकता है, बाहर से भी ट्यूमर हो सकता है जो इसको प्रेस कर सकता है, और अंदर से भी ट्यूमर हो सकता है। तो ये मोनोफोनिक वीज हो गया, ये पॉलीफोनिक वीज हो गया। अच्छा, कुछ पेशेंट इस तरह आते हैं यूजुअली सीओपीडी के कि उनमें वीज नहीं होता, लेकिन जब आप सैचुरेशन चेक करो तो 65%, 75% आती है, और एबीजीज करो तो टाइप 2 फेलियर में होता है। तो ये क्या चक्कर है? ये चक्कर है कि आपको वीज तब मिलेगी जब Assalamu alaikum. This is me, Dr. Jahangir, and you are watching me on my YouTube channel. That is Dr. Jahangir Khan. Well, today we are going to discuss another very important topic, that is wheeze. So we will discuss one by one, starting with the wheeze, then stridor, then bronchial breathing, then creps, then pleural rub, pericardial rub, stuff like these. So starting with the wheeze. Before going into the detail of the topic, please do subscribe my channel, press the bell icon so that you can get notification of my new video, and watch this video till the end so that you can get the topic wheeze, the pathogenesis of it, the differential, what are the differentials of wheeze, what is inspiratory wheeze, expiratory wheeze, biphasic wheeze, monophonic wheeze, polyphonic wheeze. So watch the video till the end, तभी आप सीखेंगे जब आप पूरी वीडियो देखेंगे। रेस्पिरेटरी फेलियर पे मैंने 2 वीडियोस बनाई है, टाइप 1 रेस्पिरेटरी फेलियर, टाइप 2, उसके बाद मैनेजमेंट, पैथोजेनेसिस, 3 वीडियोस मैंने उस पर अपलोड किए मेरे चैनल पे। यू कैन सर्च दैट ऑन माय चैनल। सो हाउ डू यू डिफाइन अ wheeze? It is a musical sound. Now what is meant by music? Music mean any sound that has a pleasant effect or a pleasant sensation. एक होता है नाइज, नाइज जो है उसका प्लीजेंट सेंसेशन नहीं होता, वो इरिटेटिंग होता है। तो म्यूजिकल साउंड दैट इज अ गुड इफेक्ट। सो म्यूजिकल साउंड, wheeze is a musical sound that can be inspiratory, that can be expiratory, inspiratory, or both. This is very important. स्ट्राइडर और वीज में डिफरेंशिएशन ये है कि वीज जो है वो जब बहुत ज्यादा हो जाए तब आप स्टेथोस्कोप के बगैर सुन सकते हैं। आइडियली जो स्ट्राइडर होता है वो आप स्टेथोस्कोप के बगैर सुन सकते हैं, और जो वीज होता है वो आप स्टेथोस्कोप से सुन सकते हैं। लेकिन अगर बहुत ज्यादा हो जाए वीज तो आप जो है स्टेथोस्कोप के बगैर भी सुन सकते हैं। और ये म्यूजिकल साउंड होता है। जो स्ट्राइडर होता है वो नाइज होता है। जो स्ट्राइडर है वो अपर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से है, जो वीज है वो लोअर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से है। अब हम चलते हैं इसकी पैथोजेनेसिस की तरफ कि इसका मैकेनिज्म है वो क्या है, ये म्यूजिकल साउंड क्यों क्रिएट होता है। तो आपके पास क्या है, ट्रेकिया है, उसके बाद जो है फिर क्या है, राइट ब्रोंकस, लेफ्ट ब्रोंकस, फिर ये जो है फर्दर डिवाइड होता है। इसी तरह लेफ्ट साइड पे भी डिवाइड हो जाते हैं ये, यहां तक कि ये आ जाता है कहां पे, स्मॉलर एयरवेज तक, बहुत ज्यादा डिवीजन के बाद। तो यहां पे आपके पास क्या होता है, लेट सपोज ये आपके पास एक एयरवे है और इसके इर्द गिर्द ये क्या है, स्मूथ मसल्स हैं। तो इसको अगर इसी तरह एक एयरवे इधर है, एक इधर है, एक इधर है, तो ये म्यूजिकल साउंड है। दैट कैन बी एक्सपिरेटरी, इंस्पिरेटरी और बोथ, and that is usually heard with the stethoscope. Can be heard without stethoscope if it is severe. तो इसमें यह है कि जो आपको जो स्मूथ मसल है, जब इसकी टोन बढ़ जाती है, यह हम इसकी पैथोफिजियोलॉजी की तरफ जाते हैं कि वीज क्यों प्रोड्यूस होती है। असल में ये लोअर एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से होती है। जो आपकी जो लोअर एयरवेज है उसमें कहीं पे ऑब्स्ट्रक्शन हो। लोअर एयरवेज का क्या मतलब है, यहां से ब्रोंकस के बाद जो एयरवेज है अगर उधर कहीं ऑब्स्ट्रक्शन हो तो उसमें आपके पास क्या आएगा, वीज आएगा। तो यहां पे अगर स्मूथ मसल की टोन बढ़ जाएगी तो क्या होगा, ये नैरो हो जाएगी। तो अगर मल्टीपल एयरवेज जो है वो नैरो हो जाए एक टाइम, तो उसमें जो साउंड, जो एयर निकलती है वापस, तो वो
टर्बुलेंस हो जाती है। मतलब अगर मैं दो एयरवे बना लूं, एक ये वाला और एक ये वाला, इसमें टोन ज्यादा है, इसमें जब एयर निकलेगी तो आवाज क्रिएट नहीं करेंगी क्योंकि ये स्मूथली जा रहा है। इसमें जब एयर निकलेगी तो ये क्या टर्बुलेंस क्रिएट करेगा। जब टर्बुलेंस क्रिएट करेगा तो ये एक आवाज प्रोड्यूस करेगी और उसको हम व्हीज कहते हैं। तो यूजुअली ये एक्सपिरेशन में होता है, क्योंकि इंस्पिरेशन इज एन एक्टिव प्रोसेस। इंस्पिरेशन में क्या होता है, जब आप इंस्पायर करते हो तो ये एन एक्टिव प्रोसेस है, ये खुल जाते हैं और एयर मूव करता है। लेकिन जब एक्सपिरेशन आप करते हो तो वो इलास्टिक रिकॉइल की वजह से एयर निकलता है। तो जब इधर ऑब्स्ट्रक्शन हो और आपकी इलास्टिक रिकॉइल वीक हो या ऑब्स्ट्रक्शन ज्यादा हो तो फिर वो टर्बुलेंस क्रिएट करता है। उस टर्बुलेंस की वजह से आपको आवाज सुनाई देती है, उसको व्हीज कहते हैं। अगर ये बहुत ज्यादा सिवियर हो जाए तो इंस्पिरेशन में भी आपकी टर्बुलेंस होगी। इंस्पिरेशन बताते खुद अगर एक्टिव प्रोसेस है, लेकिन अगर स्पाज्म बहुत ज्यादा हो तो उसकी वजह से फिर जब एयर जाएगी तो वो स्मूथली नहीं जाती, तो वो टर्बुलेंस क्रिएट हो जाती है। तो उस वजह से फिर साउंड प्रोड्यूस होती है और वो आपको ट्रांसमिट होती है एज ए म्यूजिकल। तो इंस्पिरेटरी भी हो सकती है, एक्सपिरेटरी भी हो सकती है, और बोथ भी हो सकती है, इंस्पिरेटरी एंड एक्सपिरेटरी। तो इसके काजेस क्या है, जो वीस है उसके जो काजेस है उसमें एस्थमा है, सीओपीडी है, ब्रोंकिएक्टेसिस है, जितने भी ऑब्स्ट्रक्टिव डिजीज हैं, जितने भी ऑब्स्ट्रक्टिव एयरवे डिजीज हैं, उसमें क्या है आपके पास वीज आएगी। और इनिशियली एक्सपिरेटरी होगी, जब ये बहुत ज्यादा सिवियर हो जाएगी, बहुत ज्यादा सिवियर, जब बहुत ज्यादा सिवियर हो जाएगी तो फिर इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन दोनों पे होगी, इंस्पिरेशन और एक्सपिरेशन दोनों पे होगी। ब्रोंकियोलाइटिस हो गया, ब्रोंकियोलाइटिस ओब्लिटरेंस हो गया, हाइपर सेंसिटिविटी निमोनाइटिस होगी, उसमें भी आपको वीज मिल सकती है। तो ये इसके कुछ काजेज हैं। ये ट्रेकिया है और ये मेन ब्रोंकस है। तो इससे अगर नीचे हो ऑब्स्ट्रक्शन तो आपको क्या देगी, वीज। इससे अगर ऊपर ऑब्स्ट्रक्शन हो तो आपको क्या देगी, स्ट्राइडर। ये इसकी अहम पहचान है। ट्रेकिया हो गया, राइट मेन ब्रोंकस, लेफ्ट मेन ब्रोंकस। अगर ब्रोंकस के लेवल से नीचे हो तो आपको क्या देगी, वीज देगी। अगर इससे ऊपर हो तो क्या देगी, स्ट्राइडर देगी। क्योंकि ये वाला जो एरिया है ये आपको एयर जो फ्लो है वो उसकी ज्यादा होगी। जब एयर फ्लो ज्यादा होगी तो क्या होगा, टर्बुलेंस ज्यादा होगी, और जितनी टर्बुलेंस ज्यादा होगी तो उतना नाइस प्रोडक्शन ज्यादा होगा। इधर आके ये क्या होता है, डिवाइड होता है, सेम अमाउंट ऑफ एयर फ्लो डिवाइड हो जाती है, तो वो टर्बुलेंस कम हो जाती है। जब टर्बुलेंस कम हो जाती है तो आपको म्यूजिक सुनाई देता है। तो ये ऑब्स्ट्रक्टिव जो है डिजीजेज ये। अच्छा, इसमें जो वीज होता है वो क्या होता है, पोलीफोनिक होता है। वीज के फिर दो फर्दर क्लासेस है वो डिस्कस करते हैं। इसमें एक है पोलीफोनिक वीज, पोलीफोनिक वीज, एक है मोनोफोनिक वीज। नाम से जाहिर है, पोलीफोनिक वीज का मतलब यह है कि उसमें मुख्तलिफ किस्म के साउंड्स होते हैं, एक साउंड नहीं होता। जब आप सुन रहे हो ना तो मुख्तलिफ किस्म की साउंड होती है, इसमें एक किस्म का साउंड होगा, सिंगल साउंड। अब इसका क्या मतलब है, इसको जरा समझने की कोशिश करें। अब यहां पे ये है कि आपके पास जो एयरवेज है, तो एक एयरवे जो है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन ज्यादा होगी, दूसरे में कम होगी, तीसरे में उससे ज्यादा होगी। तो मुख्तलिफ सिवियरिटी की ऑब्स्ट्रक्शन है। पोलीफोनिक और मोनोफोनिक वीज की पैथोजेनेसिस की तरफ मैं जा रहा हूं। अगर आपके पास जो है ये मुख्तलिफ एयरवेज है, लेट सपोज रेस्पिरेटरी ब्रोंक्यूल्स या टर्मिनल ब्रोंक्यूल के लेवल पे मैं बात कर रहा हूं। लेट सपोज अगर ये इसकी ऑब्स्ट्रक्शन इतनी है, इसकी ज्यादा है, इसकी इससे कम है, उसकी उससे ज्यादा है, लेकिन फिर अपने साथ रिलेट करो तो किसकी ज्यादा ऑब्स्ट्रक्शन है, किसकी कम ऑब्स्ट्रक्शन है। अब जब जिसकी ज्यादा ऑब्स्ट्रक्शन है तो उससे जो वीज प्रोड्यूस होगी तो उसकी इंटेंसिटी क्या होगी, ज्यादा होगी। जिसकी ऑब्स्ट्रक्शन कम है उसकी क्या होगी इंटेंसिटी, उसकी इंटेंसिटी कम होगी। तो ये मुख्तलिफ किस्म के आवाजें आपको नजर आती है। जब आप स्थित रखते हो तो आपको 4-5 बैकग्राउंड में म्यूजिकल साउंड नजर आती है। एक की इंटेंसिटी ज्यादा है, दूसरे की कम है, तीसरे की ज्यादा है, चौथे की कम है। तो पोलीफोनिक वीज है। पोलीफोनिक वीज का मतलब यह है कि आपके पास जो एयरवे ऑब्स्ट्रक्शन है वो वेरिएबल है, कोई ज्यादा ऑब्स्ट्रक्ट है, कोई कम ऑब्स्ट्रक्ट है। मतलब नॉर्मल से कम है ऑब्स्ट्रक्शन, सॉरी ऑब्स्ट्रक्शन नॉर्मल से ज्यादा है
ऑब्स्ट्रक्शन जो है ये नॉर्मल से ज्यादा, ये देखें जो नॉर्मल है उससे ये ऑब्स्ट्रक्शन जो हुई है उससे ज्यादा है, लेकिन अपने साथ रिलेट करो तो एक की ज्यादा है, दूसरे की कम है, तीसरे की उससे ज्यादा है, चौथे की इससे ज्यादा है लेकिन इससे कम है। मतलब जो नॉर्मल एयरवे होती है उससे इसकी डायमीटर कम है, ऑब्स्ट्रक्शन इसकी ज्यादा है। तो इसका मतलब ये है कि इससे जो साउंड प्रोड्यूस होगी वो इससे मुख्तलिफ होगी, और वो इससे मुख्तलिफ होगी, और वो इससे मुख्तलिफ होगी। तो ये हमारे साथ, हमारे पास कौन सी डिजीज है जिसमें ये होता है? एस्थमा में। एस्थमा में इसी तरह वेरिएबल ऑब्स्ट्रक्शन होती है। सीओपीडी वेरिएबल ऑब्स्ट्रक्शन, ब्रोंकिएक्टेसिस, जितने भी आपके पास ऑब्स्ट्रक्टिव एयरवे डिजीजेस है उसमें सब ये वेरिएबल ऑब्स्ट्रक्शन होती है, और उसमें जो है आपको इसी तरह की चीजें मिलेंगी। जो मोनोफोनिक व्हीज है उसमें आपके पास लेट्स सपोज ये ट्रेकिया है, ये ब्रोंकस है, तो यहां पे आपके पास एक एंडोब्रोंकियल लीजन पड़ा है। क्या है? ट्रेकिया, ब्रोंकस, और उसके साथ लोबर, ये मेन ब्रोंकस है, ये लोबार ब्रोंकस है। लेट्स सपोज आपके पास लोबार ब्रोंकस में एक एंडोब्रोंकियल लीजन है, एंडोब्रोंकियल लीजन। तो ये जो एंडोब्रोंकियल लीजन है तो इसकी जो ऑब्स्ट्रक्शन है वो फिक्स्ड है, समझ आ रही है? इसकी जो ये ऑब्स्ट्रक्शन है ये फिक्स्ड ऑब्स्ट्रक्शन है और एक जगह पे है। वो तो मल्टीपल थी और वेरिएबल थी, यहाँ पे ऑब्स्ट्रक्शन एक जगह पे है और वो फिक्स है। तो उस वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होगी, जो एयर जाएगी तो वो क्या करेगी? वो फिक्स्ड इंटेंसिटी वाला साउंड प्रोड्यूस करेगा। तो उसकी वीक्स क्या होगी? फिक्स्ड होगी, एक किस्म का साउंड होगा, एक किस्म का साउंड होगा। ये इंस्पिरेटरी और एक्सपिरेटरी दोनों पे हो सकते हैं, क्योंकि एंडोब्रोंकियल लीजन है तो जब आएगा एयर तो वो भी टर्बुलेंस क्रिएट करेगा, जब जाएगा तो भी टर्बुलेंस क्रिएट करेगा। तो दोनों पे हो सकता है और ये चेंज नहीं होता, सिंगल इंटेंसिटी होती है। इस तरह नहीं जब आप रखते हैं तो आपको 4-5 जो है वो साउंड सुनाई देते हैं, इसमें आपको एक किस्म की आवाज सुनाई देगी। तो मोनोफोनिक व्हीज जो है यूजुअली आपको क्या शो करता है? एंडोब्रोंकियल लीजन। तो उसमें ट्यूमर हो सकता है, प्राइमरी और सेकेंडरी मैलिग्नेंसी आपके पास हो सकती है। फॉरेन बॉडी हो सकती है बच्चों में, अगर बच्चों में आपको जो है इस तरह की मोनोफोनिक व्हीज आ रही है और एस्थमा की हिस्ट्री नहीं है और अक्यूट हिस्ट्री है तो आप सस्पेक्ट कर सकते हैं एंडोब्रोंकियल लीजन को। फॉरेन बॉडी और ट्यूमर, अगर एजेड पेशेंट है तो उसमें आपने जो टूथ इम्प्लांट्स या जो रखे होते हैं वो आपने देखना है एज अ फॉरेन बॉडी, और अगर बेड रिडन है तो आपने फूड पार्टिकल और वो चीजें आपने देखनी है। तो एंडोब्रोंकियल लीजन जो है वो कुछ भी हो सकता है, वो कुछ भी हो सकता है। बाहर से भी ट्यूमर हो सकता है जो इसको प्रेस कर सकता है, और अंदर से भी ट्यूमर हो सकता है। तो ये मोनोफोनिक व्हीज हो गया, ये पॉलीफोनिक व्हीज हो गया। अच्छा, कुछ पेशेंट इस तरह आते हैं यूजुअली सीओपीडी के कि उनमें व्हीज नहीं होता, लेकिन जब आप सैचुरेशन चेक करो तो 65% 75% आती है, और ये बीजीज करो तो टाइप 2 फेलियर में होता है। तो ये क्या चक्कर है? ये चक्कर है कि आपको व्हीज तब मिलेगी जब एयर फ्लो होगी। व्हीज कब होगी? जब एयर फ्लो होगी। अब जो बहुत ज्यादा जो एडवांस सीओपीडी है या सिवियर एस्थमा है, लेट्स सपोज पहले सिवियर एस्थमा लेते हैं। सिवियर एस्थमा में भी साइलेंट चेस्ट क्यों होता है? इसलिए होता है क्योंकि उसमें नो एयर फ्लो, उसमें मूवमेंट ही नहीं होती। व्हीज तो तब क्रिएट होगा ना जब आपके पास एयर फ्लो होगी। जब एयर आती ही नहीं है, ऑब्स्ट्रक्शन इतनी ज्यादा है कि एयर आती ही नहीं है, तो आपको व्हीज नहीं मिलेगी। इसी तरह जो सिवियर सीओपीडी है, जो सिवियर सीओपीडी है तो उसमें फिर दो किस्म के हैं, क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस है और एम्फाइसीमा है। तो आपने कफ करानी है। अगर आपको साइलेंट चेस्ट में बाद वक़्त इस तरह होता है, आपके जो अल्वियोलाई होते हैं तो उसमें म्यूकस होता है या जो एयरवेज होते हैं, तो उस वजह से उसमें एयर जाती नहीं है, तो आपको साइलेंट चेस्ट मिलता है। जब आप कफ कराते हैं, ये स्पूटम निकलता है, तो उसके बाद आपको शायद व्हीज मिल जाए। जो एम्फाइसीमा है उसमें आपके जो है जो सिवियर सीओपीडी है तो उसमें आपके जो है ये अल्वियोलाई जो एसिनस है ये कंप्रेस नहीं होता। जब ये कंप्रेस नहीं होता तो उसमें क्या होता है? एयर ट्रैपिंग होती है। एयर ट्रैपिंग इतनी ज्यादा हो जाती है कि वो फर्दर एयर को अलाउ ही नहीं करती। व्हीज तो तब क्रिएट होगा जब फर्दर एयर आएगी। अब जब इसमें एयर ट्रैपिंग है, मतलब ये एसिनस कंप्रेस नहीं कर रहा, इलास्टिक रिकॉइल आपकी लॉस हो जाती है,
एम्फाइसीमा में जो आपका इलास्टिक रिकॉइल है एल्वेलाई की वो लैप्स हो जाता है। जब वो लैप्स हो जाता है तो कंप्रेस नहीं होता। जब ये कंप्रेस नहीं होता तो ये एयर निकलता नहीं है। जब ये एयर निकलता नहीं है तो नया एयर आता नहीं है। जब नया एयर आता नहीं है तो व्हीज प्रोडक्शन नहीं होती। तो अगर आपको चेस्ट नॉर्मल मिल जाए तो ये जरूरी नहीं है कि ये नॉर्मल हो। सिवियर एस्थमा में आपके पास साइलेंट चेस्ट होगा क्योंकि एयर फ्लो है ही नहीं। सिवियर सीओपीडी क्रोनिक ब्रोंकाइटिस में अगर स्पूटम बहुत ज्यादा है आपको क्रिप्स मिल सकते हैं, लेकिन आपको व्हीज नहीं मिल सकती क्योंकि एयर फ्लो नहीं है। क्रिप्स भी आपको तब मिलेंगे जब थोड़ी सी एयर फ्लो होगी। एम्फाइसीमा में जो है आपको अगर एडवांस एम्फाइसीमा है तो इसमें भी आपको साइलेंट चेस्ट मिलेगी। तो आपने फिर क्या करना है, स्पायरोमेट्री करनी है, चेस्ट एक्सरे करना है, उसमें आपने बोला देखने हैं। स्पायरोमेट्री है आपने फिर वो देखनी है, और HRCT की तरफ भी जा सकते हैं तो उसमें आपको बोलाज नजर आ जाएंगे। तो मेरे ख्याल में अप्रोच टू व्हीज जो है मैंने सिंप्लीफाई कर दिया। व्हाट इज डेफिनेशन ऑफ व्हीज? इट इज अ म्यूजिकल साउंड which is produced due to the airflow against the obstructed airway. ये इसकी definition, which can be either inspiratory, expiratory or both, depending upon the severity of obstructive airway disease. नेक्स्ट हम स्ट्राइडर पर पढ़ेंगे। इसमें आपने फिर मोनोफोनिक व्हीज उसकी डिफरेंशियल क्या है, पॉलीफोनिक व्हीज उसकी क्या डिफरेंशियल है। एक्सपिरेटरी होता है यूजुअली स्टेथोस्कोप के साथ सुनते हैं, अगर एडवांस हो जाए तो फिर जो है विदाउट स्टेथोस्कोप भी सुन सकते हैं। इंस्पिरेटरी भी हो सकता है अगर ट्यूमर की वजह से हो, या मोनोफोनिक व्हीज हो, या बहुत ज्यादा सिवियर ऑब्स्ट्रक्शन हो उसकी वजह से भी हो सकता है। और डिफरेंशियल हमने पढ़ लिए। साइलेंट चेस्ट में जरूरी नहीं है कि ये एग्जामिनेशन नॉर्मल हो, वो मैंने डिस्कस कर ली। नेक्स्ट हम स्ट्राइडर पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अप्रोच टू स्ट्राइडर पर हम दोनों डिफरेंशिएशन पॉइंट्स पढ़ेंगे। तो सारा डायग्नोसिस आपकी इस पे है। Thanks for watching. Please do subscribe my channel.